हेलो दोस्तों, ये देखिए, ये है मेरा राज कॉमिक्स का सेकंड ऑर्डर। ये आज ही आया है। चलिए आपको इसका अनबॉक्सिंग करके दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये हैं हमारी कॉमिक्स। ये हमने राज कॉमिक्स की ऑफिशियल वेबसाइट से ऑर्डर करके मंगवाई हैं। चलिए दिखाते हैं बारी बारी से कॉमिक्स और इनके साथ क्या गिफ्ट आए हैं, स्टिकर्स, पोस्टर्स इत्यादि। चलिए जल्दी से इसको आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये है हमारी कॉमिक्स। इसको हम कर लेते हैं। ये देखिए, ये है पहली कॉमिक्स, हाइबरनेशन। ये एक स्पेशल कलेक्टर एडिशन है। ये देखिए कितनी अच्छी ये कॉमिक्स बनाई हुई है। हाइबरनेशन स्पेशल कलेक्टर एडिशन, काफ़ी अच्छी ये कॉमिक्स है। और ये है अगली राजनगर रीबूट। ये भी स्पेशल कलेक्टर एडिशन में ही है। पेपर इसके ग्लॉसी हैं। ये देखिए, ये भी। इसके बाद है ये भी एक स्पेशल कलेक्टर एडिशन है। इसमें डोगा और भेड़िया की ड्यूल कॉमिक्स हैं। ये भी ग्लॉसी प्रिंट में ही है। और इसके बाद है ये राजनगर रक्षक। ये भी स्पेशल कलेक्टर एडिशन में ही आई है। इसके बाद है ये नागराज। डोगा, इसके प्लेन पेज हैं, ये ग्लोसी में नहीं है। किरीगी का कहर, ये ग्लोसी में है। ये देखिए चुंबा का चक्रव्यूह, आत्मा के चोर। ये देखिए, ये रीप्रिंट करी हुई कॉमिक्स है। ये है डोगा 1 3-in-1 कॉमिक्स है इसके अंदर। ये भी ग्लोसी में है। और ये है डोगा 9। ये प्लेन पेज हैं इसके। डोगा 8। और ये है अश्वराज। ये कॉमिक्स तो दोस्तों पुरानी हैं, पर इस पे ये स्टिकर्स प्राइस का 30 रुपीज़ का ये नया स्टिकर इस पे लगाया हुआ है। और इस पे लिखा हुआ है, इस कॉमिक्स के साथ अश्वराज का एक आकर्षक स्टिकर मुफ्त। लेकिन इसमें स्टिकर तो कोई नहीं दिख रहा मुझे। ये कॉमिक्स अश्वराज की मैंने स्पेशल स्टिकर्स के लिए ही मंगाई थी, पर इसमें कोई स्टिकर्स नहीं हैं। ये देखिए, ये पहले 6 रुपीज़ की कॉमिक्स आती थी। ये देखिए, कारू का खजाना,
और ये बकोरा का जादू का पोस्टर, चुम्बा का चक्रव्यूह। इसके साथ तो कोई स्टिकर दोस्तों फ्री आया नहीं है। चलिए अगला देखते हैं। ये इस पर भी मेंशन है एक स्टिकर्स का स्टिकर इसमें मिल जाए मुझे कोई एक। ये लो दोस्तों, इसमें भी कोई स्टिकर्स मुझे नहीं लग रहा। इसमें ये देखिए, ये फाइटर टोड्स का एक कोई सुपर विशेषांक का पोस्टर दे रखा है, पर इसमें भी कोई स्टिकर्स नहीं है। ये देखिए खून बूंद का एक पोस्टर। चलिए अगली चेक करते हैं। अश्वमणि अश्वराज, इस पे कुछ मेंशन नहीं है, तो इसमें तो होना भी नहीं चाहिए जब कुछ मेंशन ही नहीं है। तो इसमें भी दोस्तों कुछ साथ नहीं है। ये देखिए 3 चुड़ैले का पीछे पोस्टर दे रखा है, और ये भी स्टिकर्स इस पे चिपका रखा है, अश्वमणि अश्वराज। बाकी क्वालिटी में कोई कमी नहीं है दोस्तों इसके अंदर भी, और इस पे भी कुछ मेंशन नहीं है स्टिकर्स का, और यहाँ भी एक प्रिंट का स्टिकर चिपकाया हुआ है। दोस्तों वैसे मेरा फेवरेट हीरो तो सुपर कमांडो ध्रुव था, और सुपर कमांडो ध्रुव के बाद मेरा फेवरेट हीरो अश्वराज ही है। ये अश्वराज और तूता बूता, इस पर भी एक मेंशन है, एक स्टिकर मुफ्त। बाकी यहाँ प्रिंट भी स्टिकर वाला 30 रुपीज़ का ही है। चलिए इसको भी चेक कर लेते हैं इसमें कुछ स्टिकर है या नहीं है। ये लो दोस्तों, इसमें भी कोई स्टिकर फ्री नहीं है। अंदर चेक कर लेते हैं, क्या पता अंदर कुछ स्टिकर्स हो। नहीं दोस्तों, इसमें भी कोई स्टिकर नहीं है। ये देखिए तंत्रता की ऐड, और ये ब्लैक कैट सुपर कमांडो ध्रुव की कॉमिक्स की ऐड। ये है फिर आया अश्वराज। चलिए इसमें भी यहाँ मेंशन तो कर रखा है एक स्टिकर मुफ्त, वही प्रिंट प्राइस का। चलिए इसमें देख लेते हैं कोई स्टिकर फ्री है या नहीं। अरे ये देखिए दोस्तों, इसमें एक स्टिकर फ्री है। अरे वाह,